बिल्ली नहीं पड़ती है हमारे यहाँ पर। ये देखो, ये आप बिल्ली की बात कर रहे हो, ये देखो अभी आपको कुछ नजर आ रहा है? एक ये एक ये बैठी हुई है कबूतरों की हिफाजत के लिए। सब्र करो, अभी इधर और भी होंगी, इधर 2-3 और भी हैं, इधर अभी और भी। यहाँ पे एक और ब्लैक है, मेरा ब्लैक टाइगर है, ब्लैक पैंथर नाम है उसका, बिल्ली का, फुल ब्लैक है वो भी छत पे है। उसके अलावा एक और है मेरे पास, फिर उसके बाद 2 पर्शियन कैट है मेरी। तो कबूतरों को कुछ नहीं कहती, ये कबूतरों के लिए रखी हुई है हमने, कबूतरों की हिफाजत के लिए हमने शेर रखे हैं छत पर। इधर बाहर की बिल्ली नहीं आ सकती, बाहर की आएगी भी तो ये उनको मारेंगी, ठीक है ना। तो इसलिए मेरे कबूतर सेफ हैं। आपके सामने ये बिल्लियाँ